कटक रे मेडिसिन फार्म उपरे राति अधिया चढ़ाऊ जबत है पुला पुला बेआईन कफ सिरप। कटक रे ड्रग्स कंट्रोल और अबकारी विभाग मिलित चढ़ाऊ बेले विपुल परिमाण बेआईन कफ सिरप जबत होईछि। गतकाली राति रे कटक सदर थाना अंतर्गत सुमांडी गांव रे थिबा मेडिसिन फार्म उपरे चढ़ाऊ होईथिला। बेआईन औषध किनिबा बिक्री और गच्छित रखिबा अभियोग रे संकतरास अंचलर कृष्णा मेडिसिन फार्म मालिक जयराम साहू और सहयोगी प्रफुल्ल कुमार जेना दुई जन को गिरफ्त करिछि अबकारी विभाग। फार्मरू 32 प्रकार बेआईन औषध सह विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होईछि। लाइसेंस प्राप्त मेडिसिन फार्म को सील कर दिया जाइछि। बेआईन औषध सामग्री और कफ सिरप बिक्री अभियोग पाई अबकारी विभाग पक्षरु पूर्वरु खोलताड़ चलिथिला। तेबे अधिक सूचना पाई प्रभात विषय आम सहयोगी कटक उपस्थित रहउछंती। प्रभात जानिबा को चाहिबी तमाम घटना कोन रहिथिला आ ये केते दिन धरि की बेआईन औषध सामग्री एवं कफ सिरप रखी देखो दुर्गा आप देखिए कटक सहर टू ये पाखापाखि जब आप देखिए 12 ରୁ 15 किलोमीटर दूर में घटना घटी एवं आप जानते विगत दिन मानक कटक सहर में जिते बेआईन औषध सब गोदाम थिला रेड होता सीज करुला ड्रग्स कंट्रोल विभाग एवं नाँ में मामला चली सेही क्रम आप देखिए कटक सहर में एभली कारनामा सब एपरी घटना सब न घटई से कटक पाखापाखि अंचल में बर्तमान व्यवसाय आरंभ कर ये जो आप देखुं चित्र ये बेआईन कफ सिरप विपुल परिमाण जबत होती गत काली मध्य राति चढ़ऊ कर चढ़ऊ ड्रग्स कंट्रोलर विभाग एवं अबकारी विभाग मिलित भाव में चढ़ऊ कर कृष्णा फार्म रही सुमांडी गाँव में संकतरा अंचल सदर थाना अंतर्गत बेआईन कफ सिरप जबत करने अभियोग हो आसुला अबकारी विभाग पाखे खबर थिला। गतकाली राति ठीक अधरे अबकारी विभाग एवं ड्रग्स कंट्रोलर विभाग मिलित भाव में चढ़ऊ करते जी रही कृष्णा फार्म मालिक जयराम साहू गिरफ्त कर उक्ति आधार रे पाखरे गोटे गाँ अच्छी जो गाँव में सहयोगी रोचे अरड़ गाँव से सहयोगी घर आहरी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कराइला। अर्थात कृष्णा फार्म रे किसी कफ सिरप थिला एवं 32 प्रकार बेआईन औषध थिला सहित अरड़ गाँव में जो सहयोगी रही घरे आहरी कफ सिरप जबत होती आप अनुमान कर जो कफ सिरप गुड़िक प्रभात ये जो कृष्णा फार्म थिला ये लाइसेंस प्राप्त दुकान थिला कि लाइसेंस प्राप्त मेडिसिन फार्म थिला किंतु ये बेआईन भाव में कहीं रखुले किसी प्रतिक्रिया रखिछंती कि देखो कृष्णा फार्म लाइसेंस थिला एवं फार्म को गतकाल राति सील कर दिया जायछि। कफ सिरप एवं 32 प्रकार जो बेआईन औषध ताकू जबत करा जायछि एवं जेतेबेले दुई जन को एक्साइज विभाग तरफ अरेस्ट करा जायछि किंतु आपण जहाँ कहते जे फार्म लाइसेंस थाई कि किभली भाव में ये बेआईन काम करा जाउतला एवं जो बेआईन काम करा जाउतला ये केते दिन धरि करा जाउतला एवं जो कफ सिरप गुड़ी गच्छित रखा जायतला केउ जगह को से माने पठाउतले केउ जगह तांकर सब नेटवर्क रही बर्तमान ड्रग्स कंट्रोल विभाग खोलताड़ कर लाइसेंस प्राप्त मेडिसिन फार्म को वर्तमान समय सील कर दिया जाइछि। बहुत बहुत धन्यवाद आपको तमाम सूचना पाई प्रभात।